ये हेडलाइट आवाज़ कर रहा है, हेडलाइट आवाज़। यहाँ पे बूस्ट लगा रहता है, प्लास्टिक का ऊपर लगा रहता है। ये कट जाने पर बूस्ट को हम 14 का स्पैनर लेके खोलेंगे। ला पकड़ा था एक जगह ले इसमें रख चाहिए। खोलने के बाद दोनों तरफ का खोलेंगे 14 नंबर से, और 30-32 का नट भी खोलेंगे। बत्तीस नंबर नट खोलकर उसके प्लेट को निकालेंगे ऊपर से। निकाल कर उसमें से बूस निकालेंगे। रबड़ का बूस होता है, कट गया है ये। नीचे भी देखेंगे बूस सही है कि नहीं सही है। वो बूस होता है फैन के नीचे। न्यू बूस लगा रहे हैं फाइबर को। न्यू लगाने के बाद उसको 14 नंबर नट को कस देंगे, अच्छी तरह से टाइट करेंगे। शाकर सरक गया था। अच्छी तरह से चला कर चेक करेंगे।